पैरेट। दोस्तों इन्हें पहली बार देखते ही ये आपका दिल जीत लेंगे। शायद पहली बार देखने वाले इसे कोई सफेद चूहा समझेंगे। दोस्तों जब ये जानवर नवजन्मात होते हैं तो पूरा दिन सोते ही रहते हैं। इसके अलावा इनके स्वभाव की बात करें तो काफी खुराफाती होते हैं ये, क्योंकि एक बार जब ये बड़े हो जाते हैं तो सारा दिन पूरे घर में उछल कूद करते ही रहते हैं और इनकी इसी हरकतों की वजह से ये अपने मालिक का दिल जीत लिया करते हैं। और की जानकारी के लिए बता दें कि इनके जो बच्चे होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 ग्राम के ही होते हैं। और दोस्तों ये अपने परिवार के साथ रहना ही पसंद करते हैं। अगर आप इन्हें अकेला पालने के लिए सोच रहे हैं तो आपको बता दें कि आपको इनके ऊपर बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो मौका पाते ही ये आपके घर से 9-2-11 हो जाएंगे।